In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine, safe and healthy. Ms. Noreen Fatma Sheikh is here in front of you with a new lecture on a new lesson. Lesson number 10, A Mild Attack of Locust. And this is lecture number 1 on this very lesson, A Mild Attack of Locust. So, bete, keep it under your mind that this lesson is written by Doris Lessing. Before I start the translation and the synonyms of this lesson, I want to tell you know about author, some important knowledge about the author. G. Doris Lessing in full, Doris May Lessing, was a British novelist. She was born to British parents in Iran in 1919 and died in 2013 in London, United Kingdom. It means that her full name was Doris May Lessing. Her novels and short stories are largely concerned with people involved in the social and political upheavals of the 20th century. She was awarded with Nobel Prize for Literature in 2007. So this was the brief knowledge, important knowledge regarding the author. And now I'm moving forward to the next slide. Now, first of all, I want to tell you something about the story. A Mild Attack of Locust is an interesting story. First of all, I want to tell what is locust. Locust kya beta? In Urdu, they are called tiddi dal. Aur hum inhe tiddiyan bhi kehte hain. Aur what it is, I am going to tell you in detail about these insects. So keep it in your mind for the time being that these locusts are some insects. So A Mild Attack of Locust is an interesting story set in Africa about a peasant family of 3 members. These members are Old Stephen, Richard and Margaret. Richard was the husband of Margaret and Old Stephen was the father-in-law of Margaret. Margaret is the protagonist. But a protagonist, hum kehte hain bahut zyada leading character ko, jisko hum main character kehte hain, leading character kehte hain. To ye hota hai protagonist. So Margaret is the protagonist who was married to Richard 3 years ago. Prior to her life as a farmer's wife, she lived in an unnamed city. She experienced the attack of locust swarm for the very first time. We observe the events in the story through the eyes of Margaret. Yani jitne bhi lessons mein even jo narrate ho rahe hain, to we read these events through the eyes of Margaret. Yani Margaret ki observation aur uski nigaah se hum in sare events ke bare mein jante hain. So some hallmarks, salient features and main points about the lesson about the short story. So, bete, dear students, please ponder over it and keep it in your mind. You have to listen to me carefully and look at the slides carefully too. This lesson imparts. Imparts means confers, gives us a couple of information about the attack of locusts. ये यानी जो मैंने आपको भी पहले बताया बेटा कि ये जो टिड्डे दल होते हैं, ये जो इंसेक्ट्स होते हैं, तो उसके बारे में हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस लेसन में मिलती है. अपार्ट फ्रॉम दिस काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, वी नो द वे फार्मर्स अडॉप्ट टू प्रिवेंट देयर क्रॉप्स फ्रॉम देयर अटैक एंड व्हाट आर द आफ्टर इफेक्ट्स, कि कैसे इनका हमला होता है उनकी फसलों पर, किसानों की फसलों पर, कैसे वो फार्मर्स जो है मेथड्स अडॉप्ट करते हैं उनके हमलों से बचने के लिए, और फिर जब ये चली जाती हैं तो व्हाट आर द आफ्टर इफेक्ट्स, और इन टिड्डे दल के चले जाने के बाद उनके फसलों की क्या हालत होती है, उनके क्या आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं. तो वी आर ऑल गोइंग टू नो इन दिस वेरी लेसन. नेक्स्ट, व्हाट दीज लॉकर्स आर. सो द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट दीज लॉकर्स आर, के बेटे सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये लॉकर्स होती क्या हैं. सो सब इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अबाउट द लॉकर्स. एक्चुअली लॉकर्स आर इंसेक्ट्स, अ ग्रुप ऑफ शॉर्ट हॉर्न ग्रास हॉपर्स that multiply in numbers as they migrate long distances in destructive swarm up to 150 km in one day. आप ये देखिएगा
कि लोकस जो ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो कि मल्टीप्लाई होते हैं, जो कि ये तादाद में हज़ारों के तादाद में ये मल्टीप्लाई होते जाते हैं, ये माइग्रेटरी इंसेक्ट्स होते हैं, ये हिजरत करके एक जगह से दूसरी जगह पे चले जाते हैं। और देखिए हमने क्या बात पता चली इससे बेटे कि दे माइग्रेट लॉन्ग डिस्टेंसेज इन डिस्ट्रक्टिव स्वार्म, और ये स्वार्म की सूरत में यानी लश्कर की सूरत में, ग्रुप की सूरत में हमला आवर होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, Why they are matter of concern? यानी ये किसानों के लिए क्यों इतनी परेशानी का बाइस बनते हैं, क्यों ये जो बाइस से परेशानी होते हैं? जी, The attack of locusts is a natural calamity that makes the farmers helpless in saving the crops as a source of their living. Calamity, natural calamity, ये कुदरती आफत होते हैं। And the farmers and the peasants are helpless in saving the crops as a source of their living. और ये crops क्या होती है? उनकी actually जो होती है only a source of their living, उनकी रोजी रोटी का एक ही जरिया होता है। So these swarms destroy leaves, flowers, fruits, seeds, bark and growing points. They also destroy plants by their sheer weight and as they descend on them in massive number. यानी ये क्या होता है, ये इतने ज्यादा होते हैं, massive number में होते हैं कि ये plants को भी यानी कि अपने weight की वजह से वो जो branch होती है वो भी झुक जाती है। They are too much scary. What measures are adopted by the farmers? के इनसे बचने के लिए आखिर farmers क्या तदाबीर अख्तियार करते हैं? Very interesting. They burn big fires to drift up thick clouds of smoke and produce loud noise by beating the tin cans. एक तो वो धुआं बनाते हैं, बड़ा गहरा घना धुआं उठाते हैं, वो अपने आग जलाते हैं और बहुत ज्यादा जो है वो आग जलाए जाते हैं और धुएं को एक्रिड बनाते हैं यानी कड़वा बनाते हैं, सियाह बनाते हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस दे प्रोड्यूस लाउड नॉइज बाय बीटिंग द टिन कैन, या टिन के डिब्बे जो हैं वो टिन के बर्तन, टिन के डिब्बे वो बजाते हैं इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस लाउड नॉइज टू कीप द लोकस अवे फ्रॉम दोर फील्ड्स, यानी आग जलाने की वजह से और अगर बहुत ज्यादा शोर शराबा किया जाए तो दीज इंसेक्ट्स गो अवे फ्रॉम द क्रॉप्स। सो इन दिस वेरी लेसन ऑल अटेम्प्ट्स मेड बाय पीजंस फेल्ड as the insects ate every blade of their crops leaving the fields to give a look of devastated landscape. yani is lesson mein bhi yahi hota hai ki the locusts come in swarm and they attack and they eat each and every blade, each and every leaf of the crops, sari faslon ko ye kha jati hain, patta unka kha jati hain, and piche kya bachta hai ki leaving the fields to give a look of devastated landscape, ek aisa nazara bach jata है जो कि डिवास्टेटेड यानी कि जो डिस्ट्रॉयड होता है, जो तबाहशुदा होता है, यानी उनकी सारी जो जमीनें हैं वो एक तबाहहाल जमीनों का समंजर पेश करने लगती हैं। सो वी सी दैट द स्टोरी ए माइल्ड अटैक ऑफ लोकस इज नॉट जस्ट अ स्टोरी ऑफ डिवास्टेशन, इट इज समथिंग मच मोर कन्वेइंग अ लेसन ऑफ होप। यानी अगर हम इन सब के बावजूद विच द थिंग्स आई हैव डिस्कस्ड विद यू व्हाट हैज हैपेंड इन दिस वेरी लेसन दैट ऑल द क्रॉप्स वर डिस्ट्रॉयड बाय अ अटैक ऑफ लोकस्ट, इवन देन दिस स्टोरी इज नॉट स्टोरी ऑफ जस्ट डिवास्टेशन, ये सिर्फ तबाही का ही कहानी नहीं है, तबाही की कहानी नहीं है, इट इज समथिंग मच मोर conveying a lesson of hope as it gives us a lesson of hope, spirit and courage. It teaches us that if courage and hope is lost, all is lost. But if courage and hope is not lost, nothing is lost. One should remain hopeful for future. So this is the very lesson we get after reading this short story. So above can be proved by the behavior of the farmer. इस चीज को जो अभी बेटे मैंने डिस्कस की कि वन शुड रिमेन होपफुल फॉर फ्यूचर और इफ करेज एंड होप इज नॉट लॉस्ट नथिंग इज लॉस्ट, इस बात को वी कैन प्रूव बाय द बिहेवियर ऑफ द फार्मर आफ्टर द डिस्ट्रक्टिव अटैक ऑफ लोकस, बिकॉज द फार्मर्स हैव अगेन गिर्डेड अप देयर लॉइंस। इतना कुछ लुटा कर भी, इतना कुछ नुकसान झेलने की बात भी आप देखेंगे जब बेटा मैं आपको बाकायदा ट्रांसलेशन पढ़ाना शुरू करूंगी
होगी कि दे हैव अगेन गिवड अप देयर लॉन्स टू प्लांट देयर फार्म्स अगेन एज फार्मिंग इज देयर सोल सोर्स ऑफ लिविंग, कि वो दोबारा से स्पिरिटेड होते हैं और वो शुक्र अदा करते हैं। वो कहते हैं कि मच वर्स कैन बी डन, कि इससे भी बुरा हो सकता था, सो दे आर अगेन स्पिरिटेड, दे आर अगेन गिवड अप देयर लॉन्स टू प्लांट देयर क्रॉप्स again. So this is the message of hope and spirit we can get, we can collect from this very lesson. Now I want on the slides let you see the different images of a mild attack of locust. Ji, you can see on the slides different images. Dekhe bete, they are much more in numbers. Even the trees trunks are clotted, are covered with these locusts. Look at this, they are coming in the air. Hawa mein jab wo hamlaavar ho rahi hain, dekhiye seed, that these are very scared, their attack is very scared, very frightening. And bete, apart from these and along with these images, I want to share a brief video in which you see how scary the attack of these locusts is. Please wait bete, I am going to share a video with you. Unexpected house call and decided your city was next on the dinner menu. That's right, a locust swarm has arrived. How much damage would it do? And is there any way to stop it? This is What If, and here's what would happen if a massive locust swarm attacked your city. I hope you're not squeamish, as this might get a little gross. Imagine a massive cloud of shadows coming over the hill, covering an area of 40 by 60 kilometers with darkness. Each square kilometer of that monstrosity is packed with 150 million locusts. Oh, I'm gonna feel them crawling all over me in this whole video. It's estimated that a small swarm of locusts can eat as much food every day as 35,000 people. Big shots in the locust community, such as the desert locust, have figured out this whole strength in numbers thing. They realized that the more buddies you have around, the less likely you are to be eaten. What this means is those locusts are laying 1,000 eggs in every square meter of ground, allowing the newborns to join in on the feast and moving together as a massive, hungry unit. And its next stop is your hometown. The first thing to go would be the green areas. Any gardeners in the audience can say goodbye to their plants, flowers, fruits, vegetables. It's all locust food now. As for everyone else, well, I hope you're not hungry. Parks would no longer be green, as the locusts would consume all the leaves, flowers, and fruits. They even eat bark. Imagine taking a stroll down the barren husk that used to be Central Park. And if your city has a lot of nice nature areas, I've got some bad news for you. The swarm can last for months if nothing is done to stop them. Outdoor food markets would become a thing of the past, as the swarm would begin a hostile takeover. You wouldn't want to leave your home, as the streets would be covered wall to wall with these little beasties. But what if they try to break in? You'd have to lock down your place, sealing all the cracks the swarm could get through. And just because a swarm of locusts can't eat up a living human being, doesn't mean you're out of danger. Locusts, grasshoppers, and cockroaches are common causes of allergies.
When it comes to locusts, their hormones and pheromones, the scales that come off their wings and cuticle, and increased amounts of dust can cause a spike in allergies. So is there any chance we could prepare for a plague of locusts? Well, if a locust swarm came to a... Okay, bete, I hope that you all have watched very carefully this brief video about the mild attack of locust. Bete, how scary and how terrified, how frightening it was. It was just a hail of locusts we have watched with our own eyes. Aur hame yahan baithe sensation ho rahi hai. To jo log वहाँ मौजूद होते हैं, जिनकी फसलें होती हैं बेटे, वो उन लोगों के लिए कितना ज़्यादा ये हिलेरियस और कितना ज़्यादा ये टेरिफाइंग होता होगा. तो बेटे, नाउ आई कम बैक टू आवर जनरल मैटर ऑफ ट्रांसलेशन एंड सिनोनिम्स. तो बेटे, ये सारी उसकी बैकग्राउंड था, उसकी हिस्ट्री थी कि व्हाट लॉकेट्स आर एंड व्हाट इज़ द अटैक एंड व्हाट इज़ द आफ्टर इफेक्ट्स. ये सारी बेटे मैंने आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी थी कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन इन द लेसन, हु इज़ मार्गरेट एंड हु इज़ ओल्ड स्टीफन एंड सो. सो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द ट्रांसलेशन एंड टेलिंग यू द सिनोनिम्स ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स. This translation and synonyms is concerned with you have to concern this translation and synonyms from your paper point of view. All things I have discussed before, it was for your general concept and general knowledge. ये सारी बातें ताकि आपके बेटे कोई ambiguity ना रहे, आपको कोई queries आपके mind में ना रहें. So please take a start from the translation. बेटे, look, there they are. अब बेटे मैं आपको बताती जाऊं, साथ साथ मैं बताती जाऊंगी कि ये डायलॉग किसने बोला है. सो लुक देयर दे आर. बेटे, एक्चुअली इट इज अ स्टोरी एंड रिटन बाय जी डोरिस लेसिंग. अब ये क्या होता है कि इस लेसन में उसमें से उसका पूरी स्टोरी तो जाहिर बात है यहाँ नहीं है बेटा. इसमें दे है, दिस लेसन इज जस्ट एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम दैट लॉन्ग स्टोरी. तो इसमें बहुत सारी बातें जो हैं आप लोगों को थोड़ा सा इसमें जो है वो कंसेप्ट का और लर्निंग का और थोड़ा सा समझने का प्रॉब्लम होगा. सो आई होप आई ट्राई माई बेस्ट टू टेल यू. साथ साथ मैं आपको बताती रहूंगी ताकि आपके जहन में कोई एम्बिग्यूटी ना रहे. सो बेटे, ओल्ड स्टीफन इज सेइंग लुक देयर दे आर. वो यहाँ हैं. अब दे आर टॉकिंग अबाउट द लोकस. अब वो लोकस के बारे में बातें कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने जब फजा में देखा तो दूर से लोकस उधर उनके जो गांव है, जो अफ्रीका में ये जो एक गांव है जिसकी उन्होंने कहानी बयान की है, तो वहां के लोगों ने उधर देखा कि आसमान को देखा तो पहाड़ों से आती हुई दिखाई दी. तो ओल्ड स्टीफन ने कहा कि लुक देयर दे आर. देखो वो यहाँ हैं. आउट रैन मार्गरेट टू ज्वाइन देम लुकिंग एट द हिल्स. मार्गरेट पहाड़ों को देखते हुए उनमें शामिल होने के लिए भागी. ये मार्गरेट जो है ये लीडिंग करेक्टर है, ये प्रोटैगोनिस्ट है और इस ये एक ऑब्जर्वर है. ये शादी इसकी हुई है इस साउथ अफ्रीका के इस गांव में रिचर्ड के साथ और वो पहले शहर में रहती थी और अब यहाँ वो सेटल हुई है, यहाँ वो आई है. तो उसके सामने शी हैज नॉट एक्सपीरियंस्ड द कलेमिटी ऑफ लॉकस्ट बिफोर. ये उसके सामने पहली दफा हो रहा है. तो सो she is very keen observer and she is observing all the things which is happening. So out ran Margaret to join them. Margaret pahadon ko dekhte hue unki taraf shamil hone ke liye bhagi. Out came the servants from the kitchen. Bawarchi khane se mulazim bahir aaye. They all stood and gazed. गेज़ कहते हैं बेटा बगौर देखना, टिकटिकी बांध कर देखना. और सिनोनिम्स हैं वॉच्ड, कुक्ड, फिक्सिडली, स्टेयर. वो सारे खड़े हो गए और गौर से देखने लगे. ओवर द रॉकी लेवल्स ऑफ द माउंटेन वाज अ स्ट्रीक ऑफ रस्ट कलर्ड एयर लॉकस. क्या था रॉकी? रॉकी बेटा कहते हैं चिटानी, यानी पहाड़ों की चिटानी सतह पर. रॉकी के सिनोनिम्स देखिएगा रॉक, स्टोनी, पेबली.
कि पहाड़ों की चट्टानी सतह पर स्ट्रीक कहते हैं बेटा एक पट्टी को, एक लाइन को, सिनोनिम्स हैं लाइन बैंड स्ट्रिप्स ऑफ रस्ट कलर्ड एयर, फजा, और रस्ट कलर बेटा ब्राउन कलर को भी कहते हैं, और ये हम कहते हैं शो ये नारंगी रंग को भी हम कहते हैं, सुर्खी माइल नारंगी रंग को। तो क्या है कि पहाड़ों की चट्टानी सतह पर फजा में ब्राउन रंग की या नारंगी सुर्ख माइल रंग की एक पट्टी थी। देयर दे केम लोकस, ये टड्डी दल थे, ये टिड्डी दल थे, ये टिड्डियां थी, वो वहां आ गई थी। सो फॉर योर कन्वीनियंस एंड ईजीनेस डियर स्टूडेंट्स, आई एम गोइंग टू रिपीट द ट्रांसलेशन ऑफ द होल स्लाइड्स अगेन। देखो देखो वो वहां हैं, पहाड़ों की तरफ देखते हुए मार्गरेट उनमें शामिल होने के लिए बाहर भागी। बावर्ची खाने से मुलाजिम बाहर आए, वो सारे खड़े हो गए और गौर से देखने लगे पहाड़ों की चट्टानी सतह पर फजा में एक ब्राउन या नारंगी रंग की, नारंगी सुर्ख माइल रंग की एक पट्टी थी, ये टिड्डी दल थे, वो वहां आ गए थे। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट स्लाइड। At once Ritten shouted at the cook boy. Cook boy बेटा हम कहते हैं खान सामा को, बावर्ची को, servant butler. फौरन Richard shouted at the cook boy. फौरन Richard बावर्ची पर चिल्लाया। ये Richard मैंने आपको बताया है कि ये Old Stephen का बेटा और Margaret का शोहर है। Old Stephen yelled. Yelled बेटा चिल्लाना, चीखना, और इसके सिनोनिम्स हैं शाउटेड, येल्प्ड, हॉलर्ड। एट द हाउस बॉय, हाउस बॉय कहते हैं मुलाजिम को। तो बूढ़ा स्टीफन मुलाजिम पर जोर से चिल्लाया, या हम यूं भी कह सकते हैं कि बूढ़े स्टीफन ने मुलाजिम को जोर से आवाज दी। द कुक बॉय रैन टू बीट द ओल्ड प्लोशेयर। जी द कुक यानी बावर्ची जो था वो पुराने प्लो शेयर बेटा हम कहते हैं हल का फल या हल का फाला या हम इसको धार भी कह सकते हैं। बेटे ये प्लो शेयर का इमेज मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो प्लो शेयर कहते हैं कटिंग एज ऑफ मोल्ड बोर्ड एंड प्लो, ये जो हल होता है उसके कटिंग एज को प्लो शेयर कहते हैं। इट इज अ शार्प स्टील वेज दैट कट्स द टॉप लेयर ऑफ सॉइल, जो कि जो क्यारियां बनाने के लिए जिसमें से किसान जिसकी मदद से हल चलाते हैं, तो वो ये होता है शार्प स्टील वेज। तो क्या हुआ ये आपको मैंने डिटेल से बता दिया, इमेज बेटा मैं नेक्स्ट स्लाइड पे दिखाऊंगी आपको। तो बावर्ची हल के फाले को, पुराने हल के फाले को बजाने के लिए, जो के एक हैंगिंग फ्रॉम अ ट्री ब्रांच, जो के एक दरख्त की शाख से लटका हुआ था, भागा। विच वाज यूज्ड टू समन, अब ये विच वाज यूज किसकी बात हो रही है, इसी प्लो शेयर की बात हो रही है कि जिसको इस्तेमाल किया जाता था टू समन, समन कहते हैं बुलाने के लिए द लेबरर्स मजदूरों को। तो लेबरर्स के बेटे सिनोनिम्स हैं वर्कर, वर्कमैन, सर्वल एंड मिनियल। एट मोमेंट्स ऑफ क्राइसिस, किस वक्त इसे बजाया जाता है, एट मोमेंट्स ऑफ क्राइसिस नागहानी आफत के लम्हात में। बेटे ये लेंथी है तो मैं इसका दोबारा इसको बामावरा ट्रांसलेशन करूंगी। फर्स्ट यू हैव टू पॉन्डर ओवर द सिनोनिम्स ऑफ क्राइसिस। क्राइसिस इमरजेंसी, डिजास्टर, कलेमिटी, प्लाइट। तो अगेन लिसन बेटा कि बूढ़ा स्टीफन मुलाजिम को जोर से आवाज दी, बूढ़े स्टीफन ने मुलाजिम को जोर से आवाज दी, और बावर्ची दरख्त की शाख से लटके हुए एक पुराने हल के फाले को बजाने के लिए भागा, जो के मजदूरों को नागहानी आफत की लम्हात में बुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। द हाउस बॉय रैन ऑफ टू द स्टोर टू कलेक्ट टिन कैंस एंड ओल्ड बिट्स ऑफ मेटल। द हाउस बॉय मुलाजिम भागा
टू द स्टोर, स्टोर की तरफ, टू कलेक्ट, ताकि वो ले आए, क्या चीज ले आए? कलेक्ट के सिनोनिम्स टेक, फाइंड, फेच, गैदर. क्या ले आए? टिन कैन, टिन के डिब्बे, एनी ओल्ड बिट्स ऑफ मेटल, या मेटल के, धात के पुराने बर्तन या पुराने टुकड़े. आपको मैंने बताया ना बेटे कि प्रीवियसली आई टोल्ड यू दैट कि उसके प्रिवेंट, जो प्रिवेंशन और प्रीकैशनरी मेजर्स होती हैं उनके हमले की सूरत में, कि जोर जोर से टिन, यानी वो टिन बजाया जाता है, वो धात बजाई जाती है और ज्यादा से ज्यादा आग जलाई जाती है. तो ये वो सारी प्रीकॉशनरी मेजर्स हैं जिसके बारे में ये पूरी स्लाइड है. आई एम गोइंग टू अगेन ट्रांसलेट इट फॉर योर कन्वीनियंस. फॉरन रिचर्ड, खान सामा को आवाज दी या चिल्लाया. दोबारा सुन लें. फॉरन रिचर्ड ने खान सामा को आवाज दी और बूढ़े स्टीफन ने मुलाजिम को आवाज दी. बावर्ची एक दरख्त की शाख से लटके हुए पुराने हल के फल को बजाने के लिए भागा, जो कि नागहानी सूरत हाल में या नागहानी सूरत हाल के लम्हात में मजदूरों को बुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था. मुलाजिम स्टोर की तरफ भागा ताकि वो टिन के डिब्बे और मेटल के पुराने बर्तन ले आए. बेटा, दीज आर द इमेजेस ऑफ टू थिंग्स. दिस इज प्लोशेयर, दिस इज द इमेज ऑफ प्लोशेयर, जो मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बताया था. हल का फल इसे कहते हैं, हल का फाला कहते हैं और धार भी कहते हैं. तो इसको वो लटका हुआ था और इसको लेने के लिए वो भागा था. तो दिस दीज आर द टू इमेजेस ऑफ वन थिंग. ये गोंग है, ये आप अगली स्लाइड में पढ़ेंगे. गोंग, जिसे मैंने आपको बताया ना कि शोर करके उनको बगाते हैं, कि टिन को बजाया जाता है, तो ये घंटी होती है. तो घंटी को, जिसे हम टन टन कहते हैं, उनको बजाने के लिए जो चीज इस्तेमाल की जाती है आवाज पैदा करने के लिए, उसको हम गोंग कहते हैं. एंड दीज आर टू इमेजेस ऑफ गोंग. Hope you have understood it and enjoyed it. Ji, the farm was rising with the clamor of the gong. This is the very gong. I have shown you the picture of gong in the previous slide, beta. Clamor kehte hain bahut zyada shor sharabe ko, bahut zyada unchi awaaz ko. Clamor, uproar, noise, din, and yelling of the gong. Gong कहते हैं बेटा घंटी, टन टन की आवाज, alarm, bell, whistle. तो क्या था, खेत जो था वो घंटी की जोरदार आवाज से गूंज रहा था. and they could see the laborers come pouring out of the compound. क्या था, और वो कुर्सी देख सकते थे मजदूरों को. पोरिंग आउट कहते हैं उमड़ उमड़ कर आना या ग्रुप की सूरत में आना. कंपाउंड कहते हैं सेहन को, अहाता को कहते हैं, चार दीवारी को कहते हैं. और पोरिंग आउट के बेटा सिनोनिम्स हैं स्ट्रीम, स्वाम, थ्रोंग. तो वो मजदूरों को अहाते में उमड़ते उमड़ कर इकट्ठे होते आते देख सकते थे. पॉइंटिंग एट द हिल्स, जो के पहाड़ों की तरफ इशारा कर रहे थे. एंड शाउटिंग एक्साइटेडली, और बड़े जोश से चिल्ला रहे थे. तो एक्साइटेडली के सिनोनिम्स क्या हैं बेटा, वाइल्डली, अनकंट्रोलेबली एंड वायलेंटली. सून दे हैड ऑल कम अप टू द हाउस, सारे ही जल्दी घर में आ गए. एंड रिचर्ड एंड ओल्ड स्टीफन वर गिविंग दम ऑर्डर्स. रिचर्ड और बूढ़ा स्टीफन के अहकामात दे रहे थे, जल्दी करो, जल्दी करो. अगेन आई एम गोइंग टू ट्रांसलेट द होल स्लाइड फॉर योर कन्वीनियंस. जी बेटे, the farmer was ringing with the the farm was ringing with the clamor of the gong. Khet ghanti ki awaaz se, tez ghanti ki tez awaaz se goonj raha tha. aur wo mazdooron ko ahate mein umad umad kar aate dekh sakte the, jo ke pahadon ki taraf ishara kar rahe the aur josh se chilla rahe the. जल्दी वो सारे घर में आ गए. रिचर्ड और बूढ़ा स्टीफन उनको हदायत दे रहे थे, जल्दी करो, जल्दी करो. नेक्स्ट बेटा,
एंड ऑफ द रैन अगेन, और वो दोबारा भागे. द टू वाइट मैन विद देम, और दो गोरे उनके साथ थे. एंड इन अ फ्यू मिनट्स मार्गरेट कुड सी द स्मोक ऑफ फायर राइजिंग फ्रॉम ऑल अराउंड द फार्म लैंड्स. फार्म लैंड्स कहते हैं बेटा हम खेत को, तो सिनोनिम्स हैं फार्मस्टेड, प्लांटेशन, होमस्टेड्स. और इन अ फ्यू मिनट्स यानी चंद ही लम्हों में मार्गरेट खेत के चारों तरफ से धुएं यानी आग के धुएं को उठता देख सकती थी. पाइल्स ऑफ वुड एंड ग्रास हैड बीन प्रिपेयर्ड देयर. पाइल्स बेटा कहते हैं ढेर को, स्टैक, बंडल, अक्यूमुलेशन. तो क्या था कि लकड़ी और घास के ढेर हैड बीन प्रिपेयर्ड, गेट रेडी, अरेंज, असेंबल देयर, वहां लगा दिए गए थे, वहां जमा कर दिए गए थे, वहां रख दिए गए थे. देयर वर सेवन पैचेस. पैचेस कहते हैं बेटा कतए जमीन को, कतात को, प्लॉट, एरिया, ग्राउंड, ग्राउंड लैंड ऑफ बेयर्ड सॉइल. बेयर्ड सॉइल कहते हैं ऐसी जमीन को जिस पे अभी वेजिटेशन ना हुई हो, प्लांटेशन हो, खाली जमीन हो. यानी तो क्या है कि There were seven patches of bare soil. वहां पर सात खेत ऐसे थे जो कि जिन जहां पर जमीन नजर आ रही थी येलो कलर एंड पिंक, वो पीले रंगत के और गुलाबी रंगत के थे. वेयर द न्यू मिलीज. मिलीज कहते हैं मकई को, मेज, प्लांट एंड कॉर्न कॉब. वर जस्ट शोइंग. तो क्या था जहां अभी अभी नई मकई की नई कोंपलें फूटी थीं या नजर आ रही थीं, मेकिंग अ फिल्म ऑफ ब्राइट ग्रीन, और वो चमकदार या शोक सबस रंग की एक तह बना रहे थे. एंड अराउंड ईच, और हर खेत के इर्द गिर्द ई ड्रिफ्टेड उठ रहा था. अब थिक क्लाउड ऑफ स्मोक, धुएं के गहरे बादल उठ रहे थे, और हर खेत के इर्द गिर्द और धुएं के बादल उठ रहे थे. तो ड्रिफ्टेड का बेटा सिनोनिम्स होता है राइज, फ्लाई, सोर. तो फॉर योर कन्वीनियंस आई एम गोइंग टू अगेन ट्रांसलेट द होल पैसेज. जी आई एम सर्चिंग फॉर द very slight which I have discussed with you. G, this is. And off they ran again, और वो दोबारा भागे. The two white men with them, और दो गोरे उनके साथ थे. And in a few minutes, Margaret could see the smoke of fire rising from all around the farmland. और चंद ही मिनटों बाद Margaret उन खेतों के अतराफ से, खेतों के चारों तरफ से धुएं के बादल उठते देख सकती थी. Piles of wood and grass had been prepared. घास, लकड़ी और घास के ढेर लगा दिए गए थे, वहां लगा दिए गए थे. वहां सात खेत थे जिन पे जमीन नजर आ रही थी, और उनकी रंगत पीली और गुलाबी थी, जहां पर अभी अभी मकई की नई कोंपलें नजर आ रही थीं या नजर आना शुरू हुई थीं, और वो सबज यानी ये शोक सबज रंग की एक तह बना रहे थे. और हर खेत से धुएं के गहरे या घने बादल उठ रहे थे. तो बेटा हेयर फॉर लेक्चर नंबर वन आई फील इट इज सफिशिएंट. इंशाल्लाह इन लेक्चर नंबर टू वी विल रीड एंड ट्रांसलेट नेक्स्ट फॉर योर कन्वीनियंस एंड फॉर योर बेटरमेंट एंड फॉर योर ब्राइट फ्यूचर इंशाल्लाह ताला. So, okay, see you in the next lecture. अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.